अबे साले, जब आएगा मजा खेल का। राजा जी अपनी शक्तियों को पूरा इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन लौंडा यहाँ नहीं रुकता। यार अभी मजा आएगा ना भिड़ो। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। पहले ही फैसला कर ले, ये 50 शेड्स ऑफ बकचोदी मुझे समझ में नहीं। नो जनता माफ नहीं करेगी। उठा ले रे देवा, उठा ले रे बाबा। लंबा काट देगा भी, चलो जाओ ना, लंबा काट देगा। आएगा मजा खेल का, बहुत मजा आएगा। ये सब करने आए थे। बाथरूम किधर है भैया? यार लेकिन तू कर भी क्या सकता है यार? हाँ, मैं कर क्या सकता हूँ? मैंने है ना फैसला किया है। कहीं पहुंचना है, कुछ बनना है तो मेहनत करो, मेहनत। मेरा मुंह मत ताको तुम, समझे? काय का मेहनत? अबे साले, जब माफ करना, मैं जो वो समय दो साले का खोपड़ी तोड़ साले का। यार
अभी मजा आएगा ना भिड़ो. मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ. कितना कर भैया है वो सब 350 रखते हैं. कौन कर फोन देना. अरे यार no.